مرهو ومسلی علی رسوله الكریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد اتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون صدق اللہ العظیم محترم صدر مجلس اور معزز خواتین حضرات, یہ میں نے سورہ حشر کی جو آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, اس میں محاسبہ نفس کی اصل غرض و غایت بڑے اچھے طریقے سے سامنے آ گئی کہ اے ایمان والو, اللہ سے ڈرو اور تم میں سے ہر فرد یہ دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا کیا ہے, اور اللہ سے ڈرو کہ اللہ سب کچھ جانتا ہے جو تم کرتے ہو. تو یہ دیکھنا کہ ہم آج کیا کر رہے ہیں اور اس کے اثرات کل کیا ہوں گے, اسی کا نام محاسبہ ہے. کیونکہ آج کا محاسبہ کل کی کامیابی کا ضامن ہے. جیسے ہم ہر کام میں حساب کتاب کرتے ہیں, ہر روز اپنی آمدنی, اپنے خرچ, اپنے وقت, تو یہ جمع تفریق جو بیلنس کرنا ہے, نفع اور نقصان دیکھنا ہے, ہم کتنی بلندی پہ گئے ہیں, کتنی پستی میں اتر گئے ہیں, اس کا نام محاسبہ ہے. اور اس میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا جو بہت مشہور قول ہے وہ ہمارے لیے رہنما ہے کہ حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا, اپنے نفسوں کا محاسبہ کر لو اس سے پہلے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے, تمہارا حساب ہو, اور اس بڑے میدان کے واسطے کے لیے تیار ہو جاؤ. اور بے شک قیامت کے دن کا حساب اسی پر آسان ہوگا جو دنیا میں اپنے نفس کا محاسبہ کرے گا. تو محاسبہ دراصل خود آگاہی اور خود آگہی کا عمل ہے. یہ مشکل اور مشقت طلب ہے, کیونکہ ہمارا تجربہ ہمیں بتاتا ہے سب کا کہ جب ہم دین کا کام کر رہے ہوتے ہیں اور ہمارے اندر ایک زون بھی آ جاتا ہے کہ ہم دینی تحریک سے وابستہ ہیں, تو اس زون میں تقویٰ میں ہمارے نفس پھول جاتے ہیں, اور جب نفس پھولتا ہے, تنومند ہوتا ہے, تو پھر محاسبہ مشکل ہو جاتا ہے. ہمیں اپنے اوپر بے عیب ہونے کا احساس جب ہوتا ہے تو پھر محاسبے کا عمل ہماری نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے. پھر ہم اپنے کام کے وقت بھی اگر کوئی ہمارا سبارڈینیٹ ہمیں ہماری غلطی کو پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے تو ہمیں غصہ آتا ہے. گھر کے اندر شریک حیات کسی کمزوری کی نشان نہیں کرے تو بھڑک اٹھتے ہیں کہ ہمیں کہا جا رہا ہے, ہم تو پہلے ہی کامل ہیں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ پیشہ ورانہ زندگی کے جو آج کے گفتگو کا عنوان ہے, اس میں ہمارا محاسبہ بہت کم رہ گیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا جو مقولے بہت مشہور ہیں وہ ہمارے لیے محاسبہ نفس کے لیے رہنما کی حیثیت رکھتے ہیں. انہوں نے فرمایا کہ جو شخص آپ کو آپ کے عیب سے واقف کرے وہ آپ کا سچا دوست ہے, اور خدا اس کا بھلا کرے جو میرے پاس میرے عیبوں کا تحفہ بیچتا ہے کہ میں اس سے آگاہ ہوتا ہوں, اور مجھے وہ آدمی سب سے زیادہ پسند ہے جو مجھے میرے نقائص بتائے. باسیت ڈاکٹر ہماری پیشہ وارانہ زندگی اللہ کا ایک خاص انعام ہے کہ اس نے ہمیں اس معزز پیشے سے منسلک کیا ہے, معاشرے میں ذی وقار بنایا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کہ عزت اور مرتبہ ہمارے لیے ذمہ داری کا بہت بڑا بوجھ بھی دے کے آتا ہے. کیونکہ ہم بحیثیت ڈاکٹر انسانی زندگی کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں جو اس دنیا کے سب سے قیمتی متاع ہے, تو اس چیز سے ڈیل کرتے ہوئے, انسانی زندگی کے ساتھ کھیلتے ہوئے محاسبے کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے. پیشہ وارانہ زندگی میں محاسبے کا سب سے اہم اور متعب اولین یہ ہے کہ
कि ये जो इंसानी जिंदगी की केयर और देखभाल का फरीजा हमें सौंपा गया है, हम उसको कैसे सरंजाम दे रहे हैं। और इसकी पहली बात यह है कि आया जो काम हम कर रहे हैं इसकी महारत हमें हासिल है कि नहीं। तो अपने ऊपर मुहासबे का सबसे पहला अमल यह है कि अगर हम ये मुआलिज होने का दावा कर रहे हैं और हमारी ब्रेड एंड बटर ये है, तो आया हमें उसकी पूरी महारत हासिल है कि नहीं। अपनी तालिब इल्माना जिंदगी में, उसके बाद अपनी ट्रेनिंग के दौरान ये महारत हासिल करने का अमल एक मुसलसल अमल है, इब्तदा से शुरू होके और मुसलसल इसके मेयार को जांचना हमारे लिए अहम जरूरी है। ये जो दवाई मैं लिखने जा रहा हूं, आया इसके सारे असरात मुझे इल्म में है, इसका फायदा क्या है, इसका नुकसान क्या है, इसके लॉन्ग टर्म असरात क्या है, ये जो प्रोसीजर मैं करने जा रहा हूं, जो ऑपरेशन मैं सर अंजाम दे रहा हूं, आया मुझे इसकी महारत हासिल है कि नहीं है, आया इसके जो असरात हैं मरीज पे अब और लॉन्ग टर्म, इसकी जो पेचीदगियां हैं वो मेरे इल्म में है, ये हमारे मुहासबे का अव्वलीन नुक्ता है। और एक हदीस नबी का मज़मून भी कुछ इस तरह है कि वो काम ना करो जिसकी तुम्हें महारत हासिल नहीं है, क्योंकि इसका तुमसे हिसाब लिया जाएगा। क्योंकि भासियत मालिज, बाज़ुकात जब हम मरीजों को देख रहे होते हैं तो कई चीजें हमें नहीं आ रही हैं, उस वक्त हम पोज करते हैं कि हमें सब कुछ आता है। तो ये वो अहम चीज है जहां भी हमें रुककर सोचना है और अपना मुहासबा करना है कि जो काम हम करने जा रहे हैं इसकी महारत हासिल करें, और अपनी तालिब इल्माना जिंदगी में और हमारी पेशा वराना जिंदगी में ये अमल रुक नहीं जाना चाहिए महारत का, बल्कि बढ़ता रहना चाहिए वक्त के साथ। तो मुहासबे का दूसरा नुक्ता ये है कि ऑन गोइंग जो कंटिन्यूइंग प्रोफेशनल डेवलपमेंट है उसके हिसाब से हम अपने आप का हिसाब करते रहें। क्योंकि जो इलाज आज से 10, 20, 30 साल पहले स्टैंडर्ड समझा जाता था वो आउटडेट हो चुका है और वो ऑब्सोलीट हो चुका है। मसलन सिर्फ कैटरेक्ट निकालने का अमल जो है, मोती का ऑपरेशन का अमल आज से 30 साल पहले जो था, अगर आज सोचें तो वो बचगाना और इंतहाई अजीब लगता है कि आप पूरे का पूरा लेंस निकाल के फेंक देते हैं। लेकिन दहाइयों से वो होता आया, फिर लेंस इम्प्लांटेशन आई और आज फेको कामल। तो जो हमारे साथी 25-30 साल पहले मुआलिज बने थे आंखों के, अगर उन्होंने मुसलसल अपने आप को इम्प्रूव नहीं किया तो यकीनन वो प्रैक्टिस करने के अहल नहीं है, और ये मुहासबा उन्हें करना चाहिए। या हम जो फिजिशियन आज से 30 साल पहले हार्ट अटैक को जिस तरह डील करते थे, आज हम सोचें तो वो अजीब लगता है कि दर्द हुई है, चेस्ट में मरीज आ गया तो उसको रेस्ट पे डाल दो, वो 3 हफ्ते का कंप्लीट बेड रेस्ट, जो 10-5 साल बाद पता चला कि बेड रेस्ट इज द बेड रेस्ट। और अब उसका जो अमल है कि मरीज के आते ही हमारी है कि जो क्लॉट आर्टरी के अंदर बन गया उसको बस्टर कैसे करना है, उसको रिमूव कैसे करना है, और फिर एंजियोप्लास्टी कैसे करनी है। तो मुआलिजीन का फर्ज यह है कि वो वक्त के चलते हुए धारे में अपने नॉलेज को और अपनी महारत को मुसलसल आगे बढ़ाएं और अपना मुहासबा करते रहें कि हम कहीं पीछे तो नहीं रह गए। और फिर मेडिकल प्रैक्टिस करते हुए इंसान से गलती होती है, वो भूल चूक होती है, तो उस गलती को तस्लीम करने के लिए हर वक्त तैयार रहना चाहिए। अगर हमारे नॉलेज में कुछ कमी है तो उसका एहसास होना चाहिए और अपनी हदों का, लिमिटेशंस का, कि ये काम मैं कर सकता हूं, इससे आगे कोई और माहिर है मेरा दोस्त, वो कर सकता है। और उसके लिए हमारे पास जो ज़राए हैं आजकल के दौर में बहुत आसान हो गए, हमारे क्लिनिक में, हमारे बेडरूम में और हमारे कमरे में वो किताबें जरूर पढ़ी होनी चाहिए जो हमें इल्म और हमारी महारत को अप टू डेट रख सकें। अब तो हैंड हेल्ड कंप्यूटर, अप टू डेट और दूसरे प्रोग्राम, ये बिल्कुल अब जरूरी हो गए हैं।
और इससे बेनियाज होने का मतलब ये है कि हम अपनी महारत में कम हो गए हैं और हम अपने मरीज को वो कुछ नहीं दे सकेंगे जिसका देना हमारा फर्ज है। और एक और अहम नुक्ता यह है, अपने साथियों से मशवरा करें। मरीजों को देखते हुए जो हमें कमी रह जाती है उसके लिए हमारी डायरी में 3, 4, 5, 6 लोगों के फोन नंबर होने चाहिए जो हमारे साथी इस फील्ड में माहिर हैं, ताकि जहां कहीं हम फंस जाएं तो उनको फोन कर सकें, उनको कॉल कर सकें और उनके तजर्बात से फायदा उठा सकें। अभी पिछले ही हफ्ते हमने वहां एक किडनी ट्रांसप्लांट किया और उसकी 2-3 दिन में उसकी क्रिएटिनिन 10 से 1 आ गई, बड़े खुश। लेकिन चौथे दिन उसकी क्रिएटिनिन बढ़ना शुरू हो गई, वो 2 हुई, अब 3 हुई है। तो हैरान है कि क्या ये एक्यूट रिजेक्शन हो गई है, आया ये साइक्लोस्पोरिन टॉक्सिसिटी है, कोई इन्फेक्शन है? तो ये सारे जब चीजें देखें तो उनमें कुछ पता नहीं चला। एम्पिरिकली हमने स्टीरॉयड दे दी, अब किडनी बायोप्सी कर ली, जब वो देखा तो उसमें कहीं रिजेक्शन का नामो निशान नहीं है, लेकिन किडनी फेल होता जा रहा है। तो यहां भी हमें जरूरत है कि हम अपने नॉलेज को रिवाइव करें, हम अपने उन साथियों को कॉल करेंगे जो ज्यादा ये काम करते हैं। अगर हम हफ्ते में एक ट्रांसप्लांट देखते हैं तो उनको देखें जो हफ्ते में 4-5 ट्रांसप्लांट देखते हैं, वो बताएंगे हमें क्या है। अब जो दूसरे हफ्ते में हमने बायोप्सी की है तो नजर लगाया कि ट्यूब्यूल्स के अंदर कैल्शियम ऑक्सलेट की क्रिस्टल्स बड़ी पड़ी। तो ये एक रेयर चीज है कि हाइपर ऑक्सिड्यूरिया का पेशेंट बचपन से चला आ रहा है, तो अब उसको किडनी ट्रांसप्लांट किया है तो जितना ऑक्सलेट का लोड है वो अचानक उसने ट्यूब्यूल्स को क्लॉक कर दिया है। तो यहां पे अपनी लिमिटेशंस का एहसास होता है और अपने उन साथियों को ज्यादा महारत रखते हैं उनसे मशवरा करने का और मुस्तकिल तौर पे अपने मुहासबे का एहसास। तो पेशा वराना जिंदगी में महारत और उसको इम्प्रूव करने के साथ जो तीसरी चीज जिसके मुहासबे की जरूरत है वो मरीजों के साथ हमारे रवैये की, क्योंकि डॉक्टर बहुत माहिर हो सकता है लेकिन उसका रवैया अपने मरीज के साथ अगर दुरुस्त नहीं है तो वो मरीज को राहत और आराम नहीं पहुंचा सकता। और देखा गया है कि जो लोग ज्यादा माहिर हैं अपने काम में उनके अंदर एक किस्म की रौनक, उनके मिजाज में खुशकी और दुरुस्ती आ जाती है। अभी चंद हफ्ते पहले मैं बड़े कस्टम के अफसर से कोई काम था मिलने गया, तो 4-5 मिनट बात करने के बाद, मेरा मसला हल करने के बाद उसने कुर्सी का रुख मोड़ा, कहा कि डॉक्टर साहब अब मेरा भी एक मसला। मुझे एहसास हो रहा था कि उसके चेहरे पे एक तरफ कोई इनकम्प्लीट रिकवरी हुई हुई है बेल्स पॉलिसी की। तो उसने कहा कि जी वो एक बहुत बड़े शहर के जो न्यूरोलॉजिस्ट हैं उनके पास मैं गया था, क्योंकि मुझे 10 साल पहले भी बेल्स पॉलिसी हुई थी और फुली रिकवर कर गई थी, और अब मुझे पहले एहसास हो गया कि मेरे कान के पीछे कुछ दर्द हो रही है, तो शायद वही वाले जो सिम्टम्स हैं वो आ रहे हैं। तो मैंने कहा कि जल्दी चला जाऊं डॉक्टर के पास, शायद कुछ नुकसान ना हो। तो न्यूरोलॉजिस्ट के पास गया तो उसने 2-3 मिनट में देखने के बाद कहा कि बिल्कुल ठीक हो, तो कोई न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट नहीं है, लगता है काम की ज्यादती है आपके पास, आप अंडर टेंशन में है। तो कहते हैं मुझसे बताया नहीं, मैं माशाल्लाह बहुत फारिगुल बाल हूं, मैं बड़ा अफसर हूं, मुझे किसी किस्म की परेशानी नहीं है, मुझे यकीनन तकलीफ है, आप देखें मेरा ख्याल है कि मुझे कमजोरी हो रही है। तो डॉक्टर ने कहा नहीं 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 मैंने पूरा कर लिया है, आप टेंशन में है। उसने फौरन मुझे इंड्रॉल लिखी और एंजियोलिटिक लिखी और मुझे फारिग कर दिया। लेकिन 3-4 दिन बाद जब मैं सुबह उठा और शीशे में मुंह देखा तो वो एक तरफ को जा रहा था, कुली की तो पानी बह रहा था एक तरफ से, तो उस वक्त मुझे बहुत गुस्सा आया आपके उस डॉक्टर पर। और फिर मैं कराची में था तो 2-3 हफ्तों के बाद जब मैं आया तो दोबारा उसके पास गया, तो बजाय कि वो मुझे तसल्ली और तशफी देता उसने मुझे कहा कि नहीं ये जो नुकसान हो गया ये नहीं पूरा हो सकता, ये अब तुम्हारा मुंह थोड़ा बहुत कमजोर रहेगा। तो कहते फिर मुझे गुस्सा आया, मैंने कहा कि आप वो डॉक्टर हैं।
तो कहते हैं फिर मुझे गुस्सा आया, मैंने कहा कि आप वो डॉक्टर हैं जिसने पहले मेरी इस मर्ज को पहचानने से इनकार कर दिया और अब जब ये हो गया है तो मेरी तशफी भी नहीं कर रहे। मैंने उस वक्त भी आपकी बात पे इतबार नहीं किया था और आज भी आपकी बात पे इतबार नहीं कर रहा हूं, और मैं उसका दरवाजा बंद करके वापस आ गया। तो शुक्र है कि अब मेरी रिकवरी हो गई है, लेकिन इसमें थोड़ा सा कसर बाकी है। अगर आपका वो डॉक्टर साथी पहले दिन मेरी बात गौर से सुनता और मुझे दिमागी मरीज करार न देता तो हो सकता है मेरी रिकवरी 100% हो चुकी हो। तो यहां इस मुहासबे की बात यह है कि डॉक्टर के साथ मुश्किल डॉक्टर का उसकी मिजाज के अंदर जो मोहब्बत है, इसके लिए वहां अमेरिका में था तो लफ्ज एम्पैथी बोलते थे, वी शुड एम्पैथी फॉर। तो ये लफ्ज यहां कम सुनने में आता है। सिंपति तो हम सुनते हैं कि अगर एक मरीज है तो उसके साथ हमदर्दी का इजहार करें, लेकिन एम्पैथी ये है कि आप मरीज की जगह पे अपने आप को रुक के सोचें कि ये जो दर्द जो उसको हो रही है, अगर मैं हूं तो उस दर्द को कैसे महसूस करूं। तो मुआलिज के अंदर एम्पैथी होनी चाहिए, तब वो अपने मरीज की ज्यादा बेहतर तशफी कर सकता है। चौथी बात जो मुहासबे के लिहाज से ये है कि हम मर्ज के इलाज की बजाय ये सोचें कि मरीज का इलाज हम कर रहे हैं कि नहीं। बहुत दफा होता है कि हम मर्ज का इलाज करते करते मरीज को भूल जाते हैं, और कोई जितना ज्यादा सब स्पेशलिस्ट बनता जाता है उतना मरीज की जो ओवरऑल पिक्चर है वो नजरों से ओझल होती जाती है। टीबी का जब 50 साल का मरीज हमारे पास आता है तो हम भूल जाते हैं इसको जो एक महीने से बुखार है और ये खांसी कर रहा है और अब ये ब्लड थूक रहा है, तो ये सिर्फ टीबी का मरीज नहीं बल्कि ये एक दफ्तर में मुलाजम है जिसको एक मुतय्यन तनख्वाह मिलती है जिससे ये 6 लोगों के कुंबे को चला रहा है। आज इस मर्ज के साथ 3 हफ्ते हो गए, ये दफ्तर नहीं गया, और अगर 1 हफ्ता ना गया तो इसकी नौकरी चली जाएगी, फिर इसके जो 2 बच्चे स्कूल जाते हैं उनकी फीस कहाँ से आएगी, और फिर इसकी बेगम के जो अखराजात है वहां से पूरे होंगे, 2 महीना गुजरेगा तो ये मकान का किराया नहीं दे सकेगा। तो ये सब चीजें हमारे बैकग्राउंड में जब तक नहीं आएंगी हम उस टीबी के मरीज का इलाज नहीं कर सकते, क्योंकि वो मर्ज नहीं है, वो एक मरीज है जिसके साथ उसके सोशल, उसके इकोनॉमिकल और सारी की सारी चीजें वाबस्ता हैं। या एक 70 साल का मरीज जो हमारे पास पिछले हफ्ते आया था जिसका पेशाब बंद हो गया है और अल्ट्रासाउंड किया है तो उस पर बायोलेट्रल हाइड्रोनेफ्रोसिस है, और ये भी उसने देखा है कि कोई मैस रिट्रोपेरिटोनियल पड़ा हुआ है, और फिर अगले दिन जब सीटी स्कैन हुआ है तो मेटास्टेसिस है पूरे के पूरे स्पाइन के अंदर है। अब वो जो मेडिकल वार्ड का हाउस फिजिशियन है वो मेरे पास कॉल लेके आया है कि जी इसका तो क्रिएटिनिन 12 है, आप इसका आज डायलिसिस करें, क्योंकि उसके सामने मरीज का सिर्फ वो चीज सामने है जो उसने लेबोरेटरी के रिजल्ट में देखा है, लेकिन जब हम देखते हैं तो वो एक एक्सटेंसिव मैलिग्नेंसी है जिसके मेट्स हर तरफ फैले हुए हैं। अगर इसको इस वक्त कैथेटर डाल के एक डायलिसिस 2 कर भी दिया जाए, क्रिएटिनिन 10 से 2 भी आ जाए, तो ये मरीज मजीद डिटीरियोरेट होगा और इसने 1-1.5 माह में अपने लग न चले जाना है। तो हमारा फर्ज उस वक्त ये है कि उस बच्चे को उस ऑपरेशन को ये समझाएं कि ये मर्ज नहीं, हम मरीज को देखें। इस वक्त जरूरत ये है कि इसकी लॉन्ग टर्म जो लॉन्जेविटी है वो हमारे सामने चंद हफ्ते है, इस वक्त जरूरत डायलिसिस की हैसल नहीं है, इस वक्त उसको कंफर्ट देने की जरूरत है, इस वक्त सिर्फ जरूरत है कि हम उसकी दर्द की उसको दवाई दें, इस वक्त जरूरत है कि उसके रिश्तेदार उसके बच्चों को समझाएं कि ये जो वक्त थोड़ा बहुत है इसके पास गुजारें, इसको कुछ इसकी नसीहत सुने, जो जिंदगी के मामलात हैं उसके बारे में उससे गुफ्तगू करें, ताकि जब 2-4 हफ्ते या 1.5-2 महीने बाद इसकी वफात होने वाली है तो उसके लिए इसके खानदान को तैयार करें। तो ये बहुत अहम मुहासबे का नुक्ता है कि मर्ज का इलाज करते करते हम मरीज को ना भूल जाएं।
और अभी जब दो तीन हफ्ते पहले मुझे ट्रांसप्लांट के एथिकल इश्यूज के ऊपर एक टॉक देनी थी, तो गूगल सर्च करते हुए आपके प्रोफेसर नजीबुल हक साहब का मजमून मुझे इंटरनेट पे मिला, और बड़ी अजीब उन्होंने मजमून लिखा। उन्होंने दास्तान बयान की हुई थी कि एक शख्स जिसने ट्रांसप्लांट करवाना था, पता नहीं कहाँ कहाँ से पैसे इकट्ठे करके ट्रांसप्लांट हो गया, लेकिन अब उसको हर महीने जो 30-40 हजार रुपए की दवाइयां खरीदती हैं उस ट्रांसप्लांट को मेंटेन करने के लिए, उसके लिए पहले उसने अपना असासा बेचा है, फिर घर बिका है, और अब अपनी बेटी को किसी रिश्ते में पैसों के हिस्से देना चाह रहा है ताकि उस ट्रांसप्लांट को वो बचा सके। तो हम मर्ज का इलाज करते हुए मरीज को भूल गए हैं कि उसकी जिंदगी आसान नहीं बल्कि उस ट्रांसप्लांट के बाद अजीर्ण हो गई। और पांचवा मुहासबे का नुक्ता पेशावराना जिंदगी में है कि अपनी कमाई का मुहासबा। ये जो हम इलाज करते हुए अपनी फीस ले रहे हैं, जो हमारा हक है, उसमें हम सोचें कि जो फीस हमें मिली है या जिस इदारे के हम तनख्वाहदार हैं, आया हमने उसको जस्टिफाई कर दिया? जो इन्यूमरेशन हमें मिली है उसका हमने हक अदा कर दिया है? इसमें मिकदार कि हमने कितनी फीस चार्ज करनी है, ये शायद बहुत अहम नहीं। इसके लिए तो यार्डस्टिक यूजुअल और कस्टमरी होनी चाहिए, लेकिन हमारे इलाज में जो गरीब आता है, जो मिस्कीन आता है, अगर हम ये समझे कि हम उस वक्त तक इलाज नहीं कर सकेंगे जब तक पैसे हमारी जेब में नहीं आएंगे, ये दुनिया के तमाम दूसरे पेशों से मुख्तलिफ है। यानी आप कपड़ा खरीदने जाते हैं तो आप कपड़े के बगैर पुराने कपड़े में तो गुजारा कर सकते हैं, घर ना बनाए आप झोपड़ी में गुजारा कर लें, लेकिन जो मरीज आपके पास आया उसकी जिंदगी का मसला है। इसलिए डॉक्टर के कमाई के लिहाज से मुहासबे का जो अमल है वो फीस वसूल करते हुए अदल के बाद एहसान जरूरी है, क्योंकि अल्लाह ताला हमें अदल के साथ एहसान की तरफ करता है। और मौलाना मोहम्मदुद्दीन मुहतरम ने इसकी तफसीर बयान करते हुए कहा है कि अदल जो है इसके ऊपर मुआसरे में नज्म व ज़ब्त कायम हो जाता है। यानी आप कहें कि मैंने ये काम किया इसका मुझे मुआवजा दे दो, ठीक है, वो जस्टिफाइड है, लेकिन वो फरमाते हैं कि मुआशरे के अंदर हुसन तब पैदा होता है जब अदल से बढ़ के एहसान की तरफ जाए। आप अदल के साथ एक खुश मुंजबत और डिसिप्लिन मुआशरा तो कायम कर सकते हैं, लेकिन ऐसा मुआशरा जिसके अंदर खुशी और हकीकी लोगों के अंदर मोहब्बत के जज्बात हों, वो तभी परवान चढ़ता है जब आप अदल के बाद एहसान के ऊपर जाए कि जो हक आपका बनता है उसको भी छोड़, अपने आप को नीचे जरा बिठा लें। तो मैं समझता हूं कि डॉक्टर को अपनी कमाई के मुहासबे में अदल के बाद एहसान सबसे ज्यादा जरूरी है, ताकि आप मरीजों के चेहरों पे खुशियां बखेर सकें और उनके खानदान को खुश रख सकें। मुहासबे के हवाले से जो छठी बात है कि मरीज के अलावा डॉक्टर का जो दूसरे शोबों के साथ ताल्लुक है उसके ऊपर भी हम मुसलसल नजर रखें। जैसे फार्मास्यूटिकल के साथ हमारे ताल्लुकात हैं, एक जमाना था कि हम राइटिंग पैड और पेन सिर्फ हासिल किया करते थे, या ज्यादा से ज्यादा किसी कॉन्फ्रेंस के ऊपर चले जाते थे, लेकिन अब पिछले महीने जब एक फार्मास्यूटिकल कंपनी का मैनेजर मेरे दफ्तर में आया और उसने एक बंद डिब्बा मुझे दिया, जो उसके जाने के बाद मैंने खोला तो उसमें गर्म कपड़े का सूट था, तो मैंने सोचा कि अब नौबत यहां तक पहुंच चुकी है कि हमारे डॉक्टर हजरात अपने कपड़े भी फार्मास्यूटिकल से हासिल करते हैं, खानदान के साथ बैरून मुल्क के टिकट हासिल करते हैं, और बल्कि जो मेडिकल रैप है वो बाज़ोकार बाहर जाके बैठता है, देखता है कि डॉक्टर साहब ने मेरी दवाई कि आज कितने नुस्खे लिखे। एमरजेंसी में डॉक्टर जो है वो अपने घंटों के हिसाब से, मैंने कहता कि सब, लेकिन चंद लोग ऐसे हैं कि एक फार्मास्यूटिकल के एंटीबायोटिक उसने कहा कि जी मैं 8 से 9 बजे तक आपकी लिखूंगा, और फिर 9 से 10 एक दूसरी कंपनी के एंटीबायोटिक उसने कहा कि जी मैं 8 से 9 बजे तक आपकी लिखूंगा,
और फिर 9 से 10 एक दूसरी कंपनी के एंटीबायोटिक लिखूंगा और फिर 10 से 11 आपकी लिखूंगा और उस हिसाब से उसको रिन्यूमरेशन और पैसे मिलेंगे। और अमेरिका जाने का जो टिकट 1.5 लाख में आया है तो डॉक्टर ने वादा किया कि मैं वापस आके 3 महीने में आपके ये पूरे कर दूंगा। तो ये ऐसा लम्हा है कि जिसमें हमें सख्त मुहासबे की जरूरत है, दफ्तरों की आराइश फार्मास्यूटिकल के खर्चे से, एसी लगवाना है तो फार्मास्यूटिकल से, बच्चों की फीस वो जमा कराने जा रहा है फार्मास्यूटिकल कर रहा है, ये हम कहां पहुंच चुके हैं। मुझे उम्मीद है कि हमारे पीमा के साथी इन बुराइयों से बचे हुए हैं, लेकिन ये बहरहाल हमारे मुआशरे में और हमारी कम्युनिटी में ये चीजें बहुत सराहित कर गई हैं। दूसरा जो है कमीशन मुहासबे का अहम नुकता यह है कि मैंने जो लैब को टेस्ट लिखा है अब हफ्ते के बाद उस सारे का हिसाब करके उसका 10% मुझे वापस आ जाएगा। एक्सरे की 100 रुपए फीस है तो 10 रुपए वापस मुझे मिलेंगे, जिसका कतन कोई जस्टिफिकेशन नहीं, जिसके अंदर ना आपकी इंटेलेक्चुअल इनपुट है ना आपके फिजिकल इनपुट है। और फिर चौथा ताल्लुक है दूसरे फिजिशियन के साथ जो ताल्लुक है, यानी जो जीपी जो है वो कार्डियोलॉजिस्ट को रेफर कर रहा है और जो कार्डियोलॉजिस्ट कार्डियक सर्जन को जो रेफर कर रहा है और जो हमारी बहन गायनेकोलॉजिस्ट को रेफर कर रही है उसके सी सेक्शन का जो 25% है वो उनको वापस आएगा। ये एक ऐसी चीज है जिसको सख्ती के साथ बंद करने की जरूरत है, क्योंकि ये जो तमाम जराए आमदनी है इनको हम रिस्क हराम के सिवा और कोई नाम नहीं दे सकते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, ये जो जितने दायरे हैं हमारे पेशावराना प्रैक्टिस के, ये इस बात का तकाजा करते हैं कि हम ये सारी जो 5-6 दायरे हैं इनमें अपना मुहासबे का अमल जारी रखें, अपनी महारत का मुहासबा करते रहें, अपनी पेशावराना प्रोफेशनल डेवलपमेंट का मुहासबा करते रहें, मरीजों के साथ हमारा रवैया कैसा है और मरीज के साथ हम उसको एज अ होल डील कर रहे हैं कि नहीं, उनके सोशल इकोनॉमिकल और बाकी इश्यूज क्या हैं और कितनी एम्पैथी है हमारे अंदर और आमदनी के जराए कितने हलाल हैं। इस टॉपिक के अंदर दूसरी बात जो की गई है वो है कि हमारी तहरीकी जिंदगी जो है उसका मुहासबा। तो मेरा ख्याल ये है कि हमारी पेशा वराना जिंदगी तहरीकी जिंदगी से मुख्तलिफ नहीं है, ये इंटरवोवन है, क्योंकि हमारी तहरीक दावत और खिदमत से इबारत है। जो पीमा का नस्बुलैन है वो भी दावत और खिदमत है, और दावत और खिदमत की कामयाबी तभी होगी जब हमारी पेशा वराना जिंदगी सिंबॉलिक होगी और मॉडल होगी, क्योंकि आदमी आदमी की बात आजकल नहीं सुनता, सिर्फ कैरेक्टर की जुबान से हम मुतासर कर सकते हैं। अगर हमारी पेशा वराना जिंदगी आइडियल होगी और मॉडल होगी तो फिर थोड़े कहे में भी असर ज्यादा होगा। लाहौर में मॉडल टाउन में जमात के एक बुजुर्ग हैं, वो पिछले हमारे एक प्रोग्राम में आए तो उन्होंने कहा कि भाई पीमा जो काम कर रही है अच्छा होगा, लेकिन मैं तो जब मानूंगा कि अगर मैं जिना अस्पताल में जाता हूं और वहां में डॉक्टर से पूछता हूं पीमा के कितने डॉक्टर हैं, तो उसको पता हो कि फुला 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 अच्छा डॉक्टर पीमा का डॉक्टर है। अगर किसी अस्पताल या किसी इदारे में पीमा की ये शनाख्त नहीं है तो इसका मतलब यह है कि आप कोई तरीके खिदमत सर अंजाम नहीं दे रहे हैं। तो बहसियत डॉक्टर हमारा जो किरदार और कैरेक्टर है वही हमारे दाई होने के असरात को मुतय्यन करता है। ये लाशोरी कोशिश है, हर इसके साथ शोरी तौर पर भी हमें अपनी पेशा बनाना जिंदगी की मसरूफियत में दावत को समोना होगा और उसका मुहासबा करना होगा। एक डॉक्टर या एक मरीज हम दिन में रख लें, ठीक है हम 20 मरीज देखते हैं, लेकिन शौरी तौर पे हमने एक मरीज को 20 में से जरूर दावत देनी है, वो जुबान के साथ या लिटरेचर के साथ या किसी और गुफ्तगू के साथ। और खासियत पीमा के डॉक्टर के तंजीम और समावतात और सरगर्मियों में
हम बाज़ुकात बड़े कामयाब डॉक्टर हैं और बहुत अच्छा लोगों का इलाज कर रहे हैं, लेकिन पीमा के डॉक्टर की हैसियत से जिम्मेदारी ये भी है कि हम अपने नज्म के जो काम हैं, अगर ये कन्वेंशन के अंदर हमें बुलाया गया है तो हमें जाना, हमारी ये तहरीकी जिम्मेदारी है, हमारी पेशावराना जिम्मेदारियों के साथ। मेरा वक्त चूंकि खत्म हो रहा है, मैं ये समझता हूँ कि मुहासबा नफ्स हमारी सारी जिंदगी का एक पिवटल नुक्ता होना चाहिए। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु की तिर्मिज़ी से जो रिवायत है कि क़यामत के दिन इब्ने आदम के पांव उस वक्त तक अपनी जगह से सर नहीं सकेंगे जब तक वो पांच सवालों का जवाब न दे दें कि उसने अपनी उम्र कहाँ सर्व की है और जवानी कहाँ गंवाई है, माल कैसे कमाया और कहाँ खर्च किया है, और जो इल्म हासिल किया उस पर कितना अमल किया है। और फिर शदाद बिन औस रज़ियल्लाहु अन्हु से तिर्मिज़ी की रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दाना वो है जो अपने नफ्स का मुहासबा करे और मौत के बाद के लिए अमल करे, और आजिज और बेसहारा वो है जो अपने नफ्स को ख्वाहिशों के पीछे लगाए और फिर अल्लाह से उम्मीदें बांधे। जज़ाकअल्लाह।